गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। और आज सुबह बहुत अच्छी धूप हुई है और मैं बैठा हूँ। ये छोटा सा एक मॉल है, हांगकांग मार्केट, पीछे ओम स्वीट आप दिख रहा होगा। तो यहाँ आके बैठा हूँ और यहाँ से हमें गाड़ी सर्विसिंग कराना है। हमारी जो मारुति सुजुकी है, ये देख रही है मारुति सुजुकी जो हमारी गाड़ी है, इसकी आज सर्विसिंग कराने ले जाऊँगा वजीराबाद। और बस इंतज़ार कर रहा हूँ पंकज का। जो पंकज आएगा तो उसके साथ चलेंगे, उसको भी गाड़ी सर्विसिंग करानी है, तो यहीं पे इंतज़ार कर रहा हूँ। इसलिए आज देख लो कितना अच्छा धूप उगा हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छी धूप तेज़ी में है पूरा। और आ गए हैं इधर सर्विसिंग कराने गाड़ी को। गाड़ी खड़ा कर दिया इधर अब, और सर्विसिंग होगा। इधर सब कुछ लिखवा दिया है, जो कमी थी इसमें, किताब उताब जो भी बनवाना था बना दिया हूँ। अब मैकेनिक आएगा और अंदर उधर ले जाएंगे और फिर उधर बनेगा तो दिखाऊंगा। इधर कस्टमर लोग को बैठने के लिए बनाया गया है, और इधर सामने टीवी लगाया है। इधर न्यूज़ पेपर वगैरह भी रखा हुआ है, जो लगाते हैं सर्विसिंग कराने। इधर आकर आराम से बैठेंगे, टीवी देखेंगे और इधर पेपर पढ़ेंगे, और आराम से इधर पीछे सर्विसिंग होती रहती है। गाड़ी खोल दिया है भैया ने, काम चलेगा इसमें। आ गई है अपने स्थान पे जहाँ पे सर्विसिंग होती है इसकी। गाड़ी आ गया है, अब ये धुलेगा अच्छे से। और बड़ी गंदी हो गई थी, सर्विसिंग हो गई इसकी, जो भी खराबी थी वो सब सही हो गई। इधर गाड़ी हमारी पॉलिश हो रही है, धुला गई है, और इधर पोछ पाछ के इधर पॉलिश हो रही, चमकाएगी, चमक जाएगी आज मारुति सुजुकी। और इसमें शीशा भी लगा दिया हमने, शीशा नहीं था, टूट गया था, तो शीशा अब नया लगा दिया इसमें। तो मैं घर पे आ गया हूँ और गाड़ी सर्विसिंग करा के, और देखते हैं खाना में क्या बना हुआ है। डॉली ने इधर सब्जी बनाया है और चावल बनाया है, और सब्जी चावल खाएंगे। पनीर की सब्जी है ना, अच्छा मटर पनीर है ये। तो खाते हैं फिर आपसे बात करते हैं। और मैंने खाना खा के सो गया था, बहुत अच्छी नींद आई थी, और बस खाना खाने के बाद नींद आ ही जाती है। अभी डॉली भी सो रही है, इधर सब सो रहे हैं, डॉली भी सो रही है इधर, अभी सब सोए हुए हैं। मैं जल्दी उठ गया थोड़ा सा, परी भौंक रही थी मेरी, तो उसी की वजह से उठना पड़ेगा। परी भौंके जा रही है। क्या हुआ परी, क्या हुआ बेटा? आ जा। क्या हुआ? शाम हो गया है पूरा, किरण डूबने वाला है, सूरज छुपने वाले हैं। और पीछे जो आपको नज़र आ रहे हैं कपड़े, तो इनको अभी मैं फोल्ड करूँगा, उठाऊँगा वहाँ से और रूम में शिफ्ट करूँगा। चलते हैं, कपड़े उठा लेते हैं पहले। कपड़ा फोल्ड कर लिया था, आपने देखा था। और मैं अब रात हो गया है, तो मैं अब इसको प्रेस कर लेता हूँ, मुझे सुबह जाना है।
किसी काम से बाहर, तो इसलिए प्रेस करना जरूरी है। और मेरी डॉली का तबीयत खराब है इसलिए मुझे करना पड़ रहा है, और मुझे प्रेस करने सच में नहीं आता है, बहुत ही गंदा प्रेस होता है मेरे से। और मेरी डॉली का तबीयत खराब है आज, इसलिए मुझे मजबूरी में करना पड़ रहा है। वैसे तो सारा काम वही कर देती है तो मुझे इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, फिर भी आज मजबूरी है तो कर रहा हूँ। इस ब्लॉग का हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं, और आप लोगों से विनती है कि जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, और अपना प्यार दीजिए। और